हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं सिटी फायर ट्रक। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन इस पर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। किसी भी अच्छी वीडियो में आप लोग पास बेहतर हो, आप लोग देखते रहे, खेलते रहे, समझते रहे, आनंद लेते रहे। तो चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते देखते हैं किस तरह खेल पाते हैं। इस तरह आप लोग खेलना, आप लोग सिटी फायर को देख लीजिए, जो कि बहुत ही पावरफुल और स्पीड में चलने वाली गाड़ी है, जो हम लोग पैसे जमा कर खरीद सकते हैं, जो कि बहुत पावरफुल और स्पीड में चलती है। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन इसे सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। किसी भी अच्छी वीडियो में आप लोग देखते रहे, देखते रहे, खेलते रहे, समझते रहे किस तरह खेला जाता है। चलिए हम लोग चलते हैं आगे की ओर, देखते हैं हम लोग किस तरह हमारा लोकेशन बता रहा है। हमारे पास कॉल आएगा, आप लोग देख समझ सकते हैं किस तरह से हम लोग खेलेंगे। इसी तरह आप लोग खेलना है, किसी भी तरह लेवल को कंप्लीट करना है, किस तरह खेल कर 2 किसका बहुत ही बेहतरीन शानदार के देख समझ सकते हैं किस तरह खेल रहे हैं। इस तरह आप लोग खेलना है, किसी भी तरह लेवल को कंप्लीट करना है, इसी तरह खेल के एक्सेप्ट करेंगे हम लोग। आप लोग लोकेशन में देख सकते हैं हमारा लोकेशन किस तरह बता रहा है। हमारे पास कॉल आया, आप लोग देख के समझ सकते हैं। तो आग लगा हुआ है बिल्डिंग में, हम लोग को चलना जाना है, वहाँ पर जाकर आग को बताना है। आप लोग देख के लोकेशन समझ सकते हैं, हम लोग पहुँचने ही वाले हैं बस। तो प्लीज़ बेटा सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। किसी भी अच्छी वीडियो में आप लोग बेहतर है, देखते रहे, खेलते रहे, समझते रहे, आनंद लेते हैं। अगले आने वाली वीडियो से पहले आप लोग 50 लोग खेल पाएंगे, समझ पाएंगे किस तरह गेम खेला जाता है। तो आप लोग देख के समझ सकते हैं कि इसमें आग लगा हुआ है बिल्डिंग में। हम लोग बताएंगे किसी भी तरह आग को लेवल को कंप्लीट करने का अच्छी तरह खेल के। तो आप लोग देख के समझ सकते हैं पूरी बिल्डिंग में आग लगी हुई है। आप लोग देख के समझ सकते हैं किस तरह का आग लगी हुई है, और हम लोग आग को बताएंगे। तो प्लीज़ बच्चों सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना, आप लोग लाइक दोनों करो। किसी भी अच्छी वीडियो में आप लोग बेहतर हो, आप लोग खेलते रहे, समझते रहे, आनंद लेते रहे। हम लोग बोर्ड भी गिर गया आग से, आराम से खेलना है, हवा नहीं है, किसी भी तरह लेवल कंप्लीट करना है। खेल कर आप देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह गेम्स को खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग खेलना है, लेवल कंप्लीट करना। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना और लाइक दोनों करो। इसी वीडियो में आप लोग देखते रहो, देखते रहे, खेलते रहे, समझते रहे। बहुत ही बेहतरीन और शानदार गेम है, देख के समझ सकते हैं हम लोग किस तरह खेल रहे हैं। इसी तरह आप लोग भी खेलना है, लेवल को कंप्लीट करना इसी तरह खेल के। गिर जा रहा है हम लोग। तो नेक्स्ट लेवल आगे की पूरी वीडियो देखेंगे बच्चे लोग, बहुत ही अच्छी वीडियो है, किसका बहुत ही बेहतरीन और शानदार गेम है। तो आप लोग ऐसे ही खेलते रहे, समझते रहे, आनंद रहे। तब तक बाय बच्चों।